साहित्य माला, ठीक है, पोएम है नवी पुरानी तहजीब, कवि है विदाता सिंह जी, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग, ठीक है, और इजी है पोएम। सो नवी पुरानी तहजीब ए दे विच की किता होया है, तहजीब मतलब मैनर्स, ठीक है, तरीके, नवी पुरानी मतलब, ठीक है। सो जनरली पोएम शुरू करने से पहला तुहाडे अकॉर्डिंगली पहला वाली कोई एक बच्चा बोलेगा, ठीक है, कोलैबोरेटिव आंसर नहीं देनी, तुहाडे अकॉर्डिंगली पहला वाली जिहड़ी सी समा वो वधिया सी कि हुण वाला वधिया है? पहले वाला कौन कह रहा है पहले वाला वधिया सी? अभिषेक किदा वधिया पहले वाला? बाकी कोई नहीं बोलेगा? ओके, पहला बेटा पहला समा मतलब ये नहीं कि एक दो साल पहला ना, पहला समा जेड़ा ए जनरेशन गैप पै रहा है ओ वाला समा। बैठो अभिषेक वसल, वेरी गुड। वेरी गुड दिया, अज का समा तुसी बोलिया कि वधिया है, किदा वधिया है? ठीक है, ओके इवा, एग्जैक्टली लवलीना, ठीक है मन्नत, रमनीक, ठीक है, ओके इजी हो जाता है हेवन, ठीक है, ओके गुड पॉइंट मन्नत, हरनूर, ठीक है, ओके और कोई पॉइंट? पूर्वी आस्था, कम्युनिकेशन आसान हो गई है, ओके हां जी, ठीक है, ओके ओके ठीक है राइट। तो थोड़े अकॉर्डिंगली कई बच्चे कह रहे हैं कि पहले वाली जड़ी तहजीब सभ्यता, ठीक है, वो वधिया सी, कुछ कह रहे ने जड़ी आज की सभ्यता है वो वधिया है, कुछ कुछ पॉइंट्स थोड़े ठीक है, पहला टेक्नोलॉजी नहीं सी हुण टेक्नोलॉजी आ गई है, पर तुसी इदा सोच रहे हो कि टेक्नोलॉजी चाहे आ गई है साडे नॉलेज विच चाहे वाधा हो गया, तो नहीं लगता आप सुस्त हो गए हैं, है ना? अजकल देखो की हुंदा है, मैं दोनों की फेवर चा, नवे विच भी ते पुराने विच भी, हुण तुहाडे विचार हो गए हुण मेरे पॉइंट ऑफ व्यू दे नाल, ठीक है। पहला देखो की सीगा, लोकी तुर के जांदे सी किथे तक,
ਤੁਸੀਂ ਜੰਮੂ ਜਾਂ ਸ਼ਿਮਲੇ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਚਲ ਜਾਓ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਹਿਲੀ ਸਟੇਸ਼ਨਸ ਨੇ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਪਹਾੜੀਆਂ ਤੇ ਤੁਰ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਲੋਕੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਐਕਟਿਵ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਰਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਬੋਇਸ ਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਬੇਟਾ ਇਹ ਵਾਲੀ ਨਾ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਆਈ ਜਾ ਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਐਕਟਿਵਾ ਚੱਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸੁਸਤ ਹੋਏ ਹੋ ਕਿ ਚੁਸਤ ਹੋਏ ਹੋ? ਸੁਸਤੀ ਹੋਏ ਹੋ, ਨੋ ਡਾਊਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਜੋ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਨਲਾਈਨ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹਨ, ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਹੈ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਸਟੱਡੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਫਲਾਈਨ? ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ ਕਿਹਦੀ ਫੇਵਰ ਚੱਲ ਗਿਆ? ਪੁਰਾਣੇ ਵਾਲੇ ਚ, ਠੀਕ ਹੈ। ਆਨਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆਫਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਫਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਡਾਊਟਸ ਫੇਸ ਟੂ ਫੇਸ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਹਨਾ। ਆਫਲਾਈਨ ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਰਾਈਟ? ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ, ਕੁਝ ਬੱਚੇ ਆਪਣੀ ਵੀਡੀਓ ਆਫ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਉਹ ਬੱਚੇ ਕਲਾਸ ਲਗਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਰਹੇ। ਹੋ ਗਿਆ ਨੁਕਸਾਨ, ਤੁਹਾਡੀ ਸਟੱਡੀ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਨੋ ਡਾਊਟ। ਸਾਇੰਸ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਰੱਕੀ ਕੀਤੀ, ਕਾਫੀ ਮੈਡੀਸਿਨਸ ਵਗੈਰਾ ਨਵੀਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਬਣੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਾਇਦੇ ਵੀ ਹਨ, ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹਨ। ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਮੰਨਤ ਨੇ ਪੁਆਇੰਟ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਘੱਟ ਗਈ ਹੈ। ਇਮਾਨਦਾਰੀ, ਓਨੈਸਟੀ? ਨਹੀਂ ਦੀਆ, ਦੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਇਮਾਨਦਾਰ ਲੋਕੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ। ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਨਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਕਹਾਣੀ ਪੜ੍ਹੀ ਸਾਂਝੀ ਕੰਧ, ਦਰਬਾਰਾ ਸਿੰਘ ਤੇ ਕਪੂਰ ਸਿੰਘ ਦੀ, ਉਹ ਅੱਜ ਦੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਜ ਅੱਜ ਕੱਲ ਤੁਸੀਂ ਨੇਬਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇੰਨੀ ਖੁੱਲ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਨੇਬਰ ਤੱਕ ਤੇ ਵੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ, ਨੇਬਰ ਤੱਕ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸੱਖਾਂ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਕੁਛ ਏਦਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਕਰ ਦੇਣੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇਬਰਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਪੋਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ, ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਸੀਗਾ, ਆਂਡੀਆਂ ਗਵਾਂਢੀਆਂ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਖੇਡਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਡਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ, ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਘਰ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਭੇਜ ਸਕਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਲੇ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਮਾਂ ਵਧੀਆ ਸੀ, ਨੋ ਡਾਊਟ। ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਜ ਦੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਪੁਰਾਣੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਸੁਣੀਆਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਆਪਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਪਿਆਰ ਸੀ, ਭਾਈਚਾਰਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਉਹ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਜੁਆਇੰਟ ਫੈਮਿਲੀ ਸੀ ਵਸਲ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ, ਵਸਲ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਦਿੱਤਾ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜੁਆਇੰਟ ਫੈਮਿਲੀ ਬਹੁਤ ਰੇਅਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਆ। ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਫੈਮਿਲੀ ਆ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬੱਚੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ, ਸਹੀ ਹੈ ਨਾ? ਹਾਂਜੀ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਨੋ ਡਾਊਟ ਲੋਕੀ ਆਨੈਸਟ ਨੇ, ਪਰ ਰੇਸ਼ੋ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਘੱਟ ਗਈ ਹੋਈ ਆ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕੀ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਸੈਲਫਿਸ਼ਨੈਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ। ਹਾਂ, ਕੰਮ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਿਚਨ ਦਾ ਕੰਮ ਲੈ ਲਈਏ, ਅੱਜ ਕੱਲ ਕਿਚਨ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮਿਲ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਹਨਾ। ਆਟਾ ਗੁੰਨਣ ਤੱਕ ਦੀ ਵੀ ਮਸ਼ੀਨ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਛ ਆ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕਰਦੀਆਂ ਸੀ, ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਟਿਵ ਸੀ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਇੰਨੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ, ਦੇਖੋ ਨੋ ਡਾਊਟ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਗਈ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਵੀ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵੱਧ ਗਈਆਂ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਵੀ ਤਾਂ ਵਧੀਆਂ ਨਾ। ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਵਧਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਖੁਦ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪੈਦਲ ਚੱਲ ਕੇ ਜਾਓ, ਹੁਣ ਲੋਕੀ ਸਵੇਰੇ ਸੈਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਿਉਂ? ਡਾਕਟਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੈਰ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਸੈਰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਨਾ, ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਲੋਕੀ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਇੰਨੀ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਪੈਦਲ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਐਕਟਿਵ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਹਾਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਓਕੇ, ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲਓ, ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਨੀ ਔਰਗੈਨਿਕ ਵੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨੂੰ ਛੱਡੋ ਜਾਂ ਨਵੇਂ ਤਰੀਕੇ ਨੂੰ ਅਪਣਾਓ ਜਾਂ ਨਵੇਂ ਤਰੀਕੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਪੁਰਾਣੇ ਨੂੰ ਅਪਣਾਓ। ਪਰਸਨ ਟੂ ਪਰਸਨ ਹੈ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਹੋਏਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਵਸਲ, ਮਿਲਾਵਟ ਹੀ ਤਾਂ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਬਰਗਰ ਪੀਜ਼ੇ ਨਾਮ ਦੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ
कोई बहुत जिस तरह आज वे अगो दी जिस तरह ग्रैंड पेरेंट्स नूं चलो अज तो पते हुंदा उस तो पहला दे जिहड़े जिस तरह पड़दादा पड़दादी उन्हां नूं तुसीं कहो बर्गर पिज्जा खा लो वह कदी मनणगे नहीं मनणगे उन्हां नूं पता ही नहीं होएगा बर्गर पिज्जा हुंदा की है। हाँ अजकल पंजाबी सभ्याचार कोई भी सभ्याचार लै लो तुसीं ज्यादा अहमियत दिंदे हो तुसीं किहनूं फॉलो कर रहे हो वेस्टर्नाइजेशन नूं है ना नो डाउट असीं वी उहनूं ही फॉलो कर रहे हां आपां पंजाबी सभ्याचार नूं फॉलो करते हाँ पर साढ़े ते ज्यादा इफेक्ट है वेस्टर्नाइजेशन ठीक है असीं उहनूं फॉलो करते हैं ठीक है। सो हरेक का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। सो कवि दे अकॉर्डिंगली हुण उहने कंपेयर किया है नवी ते पुरानी तहजीब तहजीब मतलब सभ्यता सभ्यता राइट मैनर्स नूं देखो हथ वेला नहीं आता हथों जो गवाच गया वेला मतलब समा जो समा एक बार निकल जाता साढ़े हाथ में आता कभी नहीं आता वह जोबन नहीं मुड़ता जो पत्रा वाच गया जोबन मतलब जोबन जवानी तुसी हुण टीनेज आ गए पांच छह साल बाद थोड़ी टीनेज रहेगी नहीं रहनी है ना मेरी जड़ी जवानी से रहेगी नहीं हुण सब कुछ चेंज हो जाता थोड़े पेरेंट्स ये सब दी बदलती है ठीक है जो जवानी सी वो वापस नहीं आनी जो पत्रा वाच गया मतलब दौड़ गया जेड़ी चीज हथों निकल गई वो दोबारा थोड़े हाथ विच कदी भी नहीं आनी चाहे वह समा है चाहे वह जवानी है ठीक है चाहे वह धन है कुछ भी पानी दरियावां दे एक बारी जो वह गए हैं परतण ना पत्तणा ते यह दाने कह गए हैं जड़े पानी ने वह एक बारी वह चुका पानी है वापिस आ सकता कभी पानी गिर गया गिलास विचों दी तुसी वापस पा सकते हो नहीं पा सकते तो जमीन विच ही रल जाना ठीक है। एक बार जो वह गए मतलब रुड़ गया परतन ना पत्तना ते यह दाने कह गए ने दाने मतलब सियाने लोकी वड्डे लोकी पत्तन के नूं कहिंदे ने पत्तन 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 बेटा कहिंदे ने परतन तो हुंदा वापिस आना पत्तन ना जिहड़े दरियावां दा किनारा हुंदा ना उहनूं बोलदे ने पत्तन पत्तन परतन तो वापिस ठीक है जिहड़ा दरियावां दे इक वारी मान लो कि एक किनारा है अगर पानी उस तो वापिस अगे निकल गया तो तुसीं पानी नूं वापस दरिया विच लिया सकदे हो बिल्कुल नहीं लिया सकदे। तदबीर लियावे किवें तकदीर जो लै गई है तदबीर मतलब यतन ठीक है थोड़े किते यतन या तुसी जो भी एफर्ट्स करते हो तकदीर जो लै गई है तकदीर मतलब थोड़ी डेस्टिनी किस्मत उन किस्मत विच कहिंदे हुंदे ना किस्मत तो पहला ते किस्मत तो बाद विच समय तो पहला तुहानूं कुछ नहीं मिलता जो थोड़े समय विच जो थोड़ी किस्मत है तुहानूं उही मिलेगा तुसी जिन्नी मर्जी कोशिश कर लो जिहड़ी चीज निकल चुकी है ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਵਾਪਿਸ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ 8th ਵਿੱਚ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਆਨਲਾਈਨ ਕੀਤਾ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਫਲਾਈਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਤਕਦੀਰ ਤੁਹਾਡੀ ਡੈਸਟੀਨੀ ਵਿੱਚ ਉਦਾਂ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸੋ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਡੈਸਟੀਨੀ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਡੈਸਟੀਨੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋ ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਜੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਤਕਦੀਰ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ठीक है। हुण कई कह रहे ने मेरी तकदीर विच नहीं लिखा कि मैं फॉरन जा सकता है क्यों नहीं जा सकते अगर तुसी अपनी डेस्टिनी चेंज कर सकते हो तो कर ही सकते हो कई बार लोकी कर दे एफर्ट्स कर सकते हो तुसी ठीक है। सो तकदीर जो लै गई है पर कुछ ऐदा दे तरीके ऐदा दे हुंदे ने जिस तरह तुहाडी जवानी ठीक है तुहाडा समा वो वापिस नहीं आ सकता एक बार मुड़ गया चाहे तुहाडी किस्मत ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਗੱਲਾਂ ਹਨ ਚੱਲੀਆਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਪੈ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਕਵੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਗੱਲ ਏਦਾਂ ਦੀ ਚੱਲ ਪਈ ਹੈ ਨਵੀਂ ਪੁਰਾਣੀ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ ਇਹ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ। ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਗਵਾਈ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਅਕਲ ਗਵਾ ਲਈ ਹੈ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਮਤਲਬ ਸਭਿਅਤਾ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸਭਿਅਤਾ ਗਵਾਈ ਨਹੀਂ ਸਭਿਅਤਾ ਗਵਾਚਦੀ ਹੈ ਕਦੀ सभ्यता तो उत्थे भी उत्थे ही है सभ्याचार भी उत्थे तो उत्थे ही है सभ्याचार ते सभ्यता विच की फर्क है
सभ्यता मतलब ओनू फॉलो करना, किदा फॉलो कर सकते हो। सभ्याचार मतलब थोड़ा कल्चर, जेल भी थोड़ा खान पीन रहन सहन सब कुछ आंदा है। असा अकल गवा ली है हुन, कवि की कहंदा है सभ्यता उत्थे दी उत्थे खड़ी है पर साडे विचों दी अकल साडे मैनर्स जा चुकिया नी। ए भी इक है, देखो पहला दे टाइम च की सी, पहला दे टाइम दे विच टीचर ने ना एकदम ऐदा देख लिया ना बच्चा उत्थे उत्थे दा चुप हो जांदा सीगा। अज कल टीचर ऐदा भी देखे उन्हें पता भी होएगा कि मैं गलती कर रहा फिर भी नहीं मनेगा। एदा मतलब की है मैनर जा चुकिया ने, है ना। स्टूडेंट्स ऐदा दे ने कईयां नूं लगता है कि कोई गल नहीं टीचर बोली जा रहे हैं बोली जान दो, है ना। पहला दे टाइम विच जो टीचर ने कहता ना टीचर एक गुरु दे समान सी। आई थिंक तुसी वो देखते होंगे महाभारत, ओहदे विच हुंदा सी ना गुरु जिहड़ा है उन्होंने जो कहता बच्चे ने उही कर लेना। अजकल बच्चा गुरु दी छड्डो अपने पेरेंट्स की गल तक भी नहीं सुनते, ठीक है। सो ये भी एक लॉस है। ओके, कपला गऊ दे के घरों एक खोती वटा लिए। कपला मतलब के एक गऊ जो मन चितवे पदार्थ दिंदी है, मीनस की साडा कहिंदा कि असी पुरानी सभ्यता नू छड्ड के आपां नवी जिहड़ी है ओह सभ्यता नू अपना रहे हां। कंपेयर किया हुआ कपला गऊ मतलब इदा दी गऊ जिहड़े सारे पदार्थ दिंदी है। खोती वटा लिए मतलब जिन्हों कोई भी अकल नहीं हुंदी, ठीक है। आपां की किया पुरानी सभ्यता नूं छड्ड दिता नवी सभ्यता नूं अपना लिया, राइट। ते उहदे नाल साडी जिन्नी भी अकल सी साडी ओह भी खत्म हो गई। दुध पीणो रह गए हां लिद चोली पा लिए। दुध पीणो रह गए मतलब चंगियां चीजां आपां छड्ड दित्तियां, आपां गुड क्वालिटीज नूं आपां छड्ड दित्ता, ठीक है। आपां माड़ियां गल्लां नूं अपनाई जा रहे हां लिद चोली पा लिए, मतलब आपां माड़ियां आदतां नूं अपनी चोली अपने पल्ले पा लिया ते चंगियां क्वालिटीज नूं आपां छड्ड दित्ता। की लई तहजीब नवीं गल जहमत पा लिए। हुण अगों की कहिंदा तहजीब आपां नवीं सभ्यता की लित्ती है गल जहमत पा लिए। जहमत मतलब मुसीबत, नवी तहजीब आ गई आपां अपनी गल मुसीबत पा लिए, मतलब आपां होर भी ज्यादा औखा समां गुजार रहे हां, ठीक है। जे ए भी कह दईए मासा झूठ नहीं कोई। अगो कवि कहिंदा कि जे आपां ए भी कह दईए कि असी अकल गवाली, असी चंगियां क्वालिटीज नूं छड्ड दित्ता माड़ियां क्वालिटीज नूं अपना लिया, ठीक है। तहजीब नवी नवी लै ली पुराणी नूं अपना सॉरी छड्ड दित्ता, ते ए कोई झूठ नहीं है, ये गल बिल्कुल सच है। रिशियां दे चौंके विच पच्छम दी झूठ कोई। रिशियां दे चौंके विच मतलब ओथे गुड, ठीक है। ऋषि मुनि देखो भारत की है ऋषि मुनि दी धरती, बहुत पवित्र धरती सी। अज की ओथे झूठ फ्रेब बोलिया जा रहा। झूठ मतलब आपां उत्थे पछमी सभ्याचार लिया, भारतीय सभ्याचार नूं आपां छड्ड दित्ता, ठीक है ना। पहलां लोकी इन्ने पूजा पाठ करदे सी, इन्ने हवन करदे सीगे। अजकल आपां की करदे आं, बहुते लोकी इन्हां चीजां नूं नहीं मनदे। जबकि पूजा पाठ हवन, हवन क्यों करदे आं आपां, उहदा साइंटिफिक रीजन की है? प्योरिटी वास्ते, सुख शांति, साइंटिफिक रीजन प्योरिफ, है ना। हवा जिहड़ी है वह शुद्ध हो जाती है, है ना, बीमारियां ना होवे, यही गल है ना, ठीक है। हर एक गल दे पिछे ना साइंटिफिक रीजन जरूर हुंदा है। पहला दे टाइम दे विच अजकल उन्हों नहीं मन्या जांदा। देखो जदों बच्चा पैदा हुंदा पहला की हुंदा सीगा ना, एक उत्ते ना जिहड़ी आ चीज हुंदी ना, इक ना पत्ते लटका दित्ते जांदे सीगे, देखिया होएगा तुसीं। ओह क्यों हुंदा, पत्ते आई थिंक ओह पत्ते पिपल दे पत्ते हुंदे ने, ओनों एदा आपां लटका रहिंदे सीगे घर दी एदे सामने डोर दे। ओहदा मतलब की है कोई बुरी ताकत कोई बीमारी अंदर ना आवे, बच्चे नूं नजर ना लगे। अजकल जेडे बच्चे ने छोटे छोटे कहिंदे सी देखो जेड़े डॉक्टर्स वगैरह ने वो कहते रहते हैं बच्चे नूं टच नहीं करना, इदा नहीं करना, क्योंकि बच्चे की इम्यूनिटी बहुत ज्यादा वीक होंगी है। फिर भी साढ़े लोग की करते हैं,
जिन्नी देर तक बच्चे नू एदा पूरी तरह नाल कीता नहीं उन्होंने तसली नहीं आती है ना, क्यों होंगे? शहद भी खाते हैं, गुड़ती ओके वह भी मना किया होंगे, क्यों? क्योंकि वह जिन्ने जर्म्स होंगे ने सारे बच्चे के अंदर चल जाते हैं, है ना। ठीक है, ये पहले जड़े तरीके से ना, नो डाउट पहले लोकी जड़े सी उन्होंने साइंटिफिक रीजन नहीं सी पता होंगे, पर जो हूँ आप उन्होंने साइंटिफिक लॉजिक कढ़े ना वो सही सी अपने वालों की। कोई ना कोई रीजन जरूर होंदा है, ओ उनादे वल्लों दी कोई ना कोई वहम होंदा है, पर उदा रीजन निकलदा जरूर है। ठीक है, सो ऋषियां दे चौंके विच मतलब असी अपनी पाक पवित्र धरती नूं छड़ के असी अपनी पवित्रता जड़ी है ओ खो चुके हाँ, ते पछम दी जूट, पछम दी जूट मतलब पछमी सभ्यता नूं वेस्टर्न कल्चर आपां अपनाई जा रहे हैं। आई अग लैण लई आके घर पा बैठी, आई अग लैण इत्थे अंग्रेजा नूं कहा गया, क्योंकि भारत जिहड़ा सी उह पहला किहदा गुलाम सी? अंग्रेजा दा गुलाम सी। अंग्रेज की करन आए सी इत्थे? बिजनेस करन आए सी, ट्रेड करन आए सी। कि उन्होंने ट्रेड करके वापस चल गए? नहीं, वह इत्थे ही बैठे रहे, उन्होंने राज कर लिया। ठीक है, आई अग लैण लई मतलब जिहड़े अंग्रेज सी वह व्यापार करन आए सी, पर आके घर पा बैठे, इत्थे ही उन्होंने भारत उत्ते कब्जा कर लिया, घर पा लिया। भारत दा साउपणा सबरिन के खा बैठी, साउपणा मतलब पवित्रता निम्रता सादापन, जिन्ने इंडियन लोग पहला सीधे सादे सी भोले पाले सी, सबरिन के खा बैठी, रिन के मतलब जिन्नी भी पुरानी सभ्यता, हाँ जी चंगे जिन्ने भी उन्होंने गुण सन उन्होंने सारे उन्होंने खा लिया, खा लिया मतलब तबाह करता, खत्म कर दिता। ठीक है इथों तक, ध्रुव गुलाटी असी की पढ़िया दो पैरों विच,